माशाल्लाह जी, ये जी कैटल फार्म पे मौजूद हैं जी बाटा चौक मंडी में। आज इसकी ओपनिंग है। भाइयों को शो करवाएं कि यहाँ के बैलों का जी माशाल्लाह खूबसूरत बैल हैं जी। यहाँ की ओपनिंग है जी आज। तो भाइयों को इंशाल्लाह यहाँ के जानवर वगैरह दिखाएंगे, ओपनिंग दिखाएंगे। ओपनिंग सलनी है आज। माशाल्लाह खूबसूरत बैल हैं जी।
आज चले जबर सवारी साहब ने 2 बैल खरीदे हैं जी, एक ये वाला इसी कैटल फार्म से और एक ये वाला, एक ये वाला माशाल्लाह। ये 2 बैल खरीदे हैं जी जबर सवारी साहब ने। माशाल्लाह जी ये दोनों बछड़े लिए हैं जी जफर सवारी साहब ने। चले जी अपने भाइयों से इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं। ओपनिंग की इसी कैटल फार्म की यहाँ की दिखा दी है जफर सवारी साहब ने, ओपनिंग की है यहाँ की और 2 बैल भी ले लिए हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो। भाई को दीजिए जी इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।